Hello students, welcome back once again to e-class of Modern School. We were learning the very first chapter of your Beehive book, The Fun They Had, written by Isaac Asimov. Today we are going to continue with the story. Before I continue, let us revise or recap what we have learned in first session. Once Tommy found a real book. Margie's grandfather's grandfather told that there was a time when all stories were printed on paper. Tommy thinks that TV screens are better than the real books. Margie's geography sector was rebuilt by county inspector as it was geared up a little. Margie hated most was the slot area. Without taking much of the time, Margie's mechanical teacher was rebuilt by inspector. And he even patted Margie and said to her mother that her overall progress is quite satisfactory. So students, this was all what you have learned about the story. Let us continue further. When Margie said to Tommy, "Why would anyone write about school?" On this note, Tommy looked to Margie's eyes very surprisingly and said, "Stupid, this is not the kind of school what we are having. This is hundreds and hundreds years ago." He added loftily. Loftily means in a very superior way, and said, "Centuries ago, kafi purani schools ke bare mein is book ke andar matter likha hua hai." Now Margie was very much interested in knowing that what was written about school in that book. Here students, you can see Margie started imagining that, यहाँ पे आप देख सक रहे हैं, वो इमेजिन कर रही है कि एक स्कूल होती होगी जहां पे बहुत सारे बच्चे होते होंगे और एक टीचर जो इनको पढ़ा रहा है. That's why it is written, they had a teacher, it was a man. Tommy says, sure, they had a teacher, but it wasn't a regular teacher, it was a man. Regular here means normal, of the usual kind. जैसे कि टॉमी और मार्गी के मैकेनिकल टीचर्स थे, पहले के जमाने में वैसे टीचर्स नहीं हुआ करते थे. They had a man as a teacher. On this, Margie says, a man? How could a man be a teacher? एक इंसान कैसे टीचर हो सकता है? Tommy replied that he used to teach them, ask them questions and give them homework. Further, Margie says, a man isn't smart enough. एक man इतना smart नहीं हो सकता जितना कि एक mechanical teacher या machine teacher हो सकता है. Sure he is, Tommy says. My father knows as much as my teacher. As my teacher here means as his mechanical teacher. He knows almost as much, I betcha. Betcha means bet you. I am sure, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि एक मैन को उतना ही आता है जितना कि एक मैकेनिकल टीचर को आता होगा. ये बात को लेकर मार्गी ज्यादा डिस्प्यूट मीन्स डिसएग्री, ज्यादा झगड़ा नहीं करना चाहती है और कह दिया कि I wouldn't want a strange man in my house to teach me. मैं नहीं चाहती हूं कि मेरे घर में कोई आके मुझे पढ़ाए. I am comfortable with the mechanical teacher. Tommy says, the teachers didn't live in the house. They had a special building and all the kids went there. And all the kids learned the same thing. Sure, if they were of the same age. This means, एक अच्छी सी वहां पर बिल्डिंग हुआ करती थी जहां पे सारे बच्चे आते थे और वहां पे एक ह्यूमन एज अ टीचर पढ़ाते थे और सारे के सारे बच्चे जो थे वो एक ही एज ग्रुप को बिलोंग करते थे और सबको एक जैसा पढ़ाया जाता था स्कूल में. मार्गी वॉज नॉट अंडरस्टैंडिंग हाउ अ रियल मैन कुड बी अ टीचर नॉर कुड शी अंडरस्टैंड हाउ एवरी स्टूडेंट वर टॉट द सेम थिंग. एक रियल मैन कैसे टीचर हो सकता है वो बात भी मार्गी को समझ नहीं आ रही थी क्योंकि मार्गी ने अपने लाइफ में कभी भी मैन को एज अ टीचर नहीं देखा. मार्गी और टॉमी के तो टीचर्स कौन हुआ करते थे? मैकेनिकल टीचर और मशीन टीचर. और ऊपर से
सबको एक जैसे पढ़ाया जाए, वो तो मार्गी को कोई हिसाब से बात समझ में नहीं आ रही थी। मार्गीज मदर सेज दैट एजुकेशन मस्ट फिट ईच चाइल्ड्स माइंड। मार्गीज मदर सेज दैट ईच किड हैज टू बी टॉट डिफरेंटली। हर किड को, हर बच्चे को उनके कैलिबर, उनकी मेंटल एबिलिटी के अकॉर्डिंग डिफरेंट वे में पढ़ाया जाना चाहिए, ना कि जैसे कि पहले के जमाने में हुआ करता था, एक टीचर जो सारे बच्चों को सेम पढ़ाता था। मार्गी वॉज क्यूरियस इनफ टू रीड अबाउट दोज फनी स्कूल्स। मार्गी को बहुत अच्छा लग रहा था, वो ऐसा सोचती थी कि क्या और हो सकता है वहां की स्कूल के बारे में। व्हेन टॉमी एंड मार्गी बोथ वर रीडिंग फ्रॉम दैट बुक, स्टिल दे हैव नॉट कंप्लीटेड हाफ ऑफ इट एंड मार्गीज मदर कॉल्ड हर फॉर स्कूल। व्हेन मार्गीज मदर कॉल्ड हर फॉर स्कूल, शी डिसएग्रीज विद दैट एंड सेज, नॉट येट ममा। मार्गी को वो बुक पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट आ रहा होता है, इसके लिए वो स्कूल जाने से मना करती है और टॉमी को पूछती है, कैन आई रीड दिस बुक सम मोर विथ यू आफ्टर स्कूल? मे बी ही सेड नॉनशेलेंटली। नॉनशेलेंटली मीन्स नॉट शोइंग मच इंटरेस्ट और एंथुजियाज्म। टॉमी को बिल्कुल अब इंटरेस्ट नहीं आ रहा था, पर मार्गी को बुक पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट आ रहा था। मार्गी वेंट इन टू द स्कूल रूम, इट वॉज जस्ट नेक्स्ट टू हर बेडरूम वेयर मैकेनिकल टीचर वॉज वेटिंग फॉर हर। मार्गी को डेली पढ़ाई करनी होती थी, सिर्फ सैटरडे और संडे को उसको छुट्टी हुआ करती थी, बाकी रेगुलर टाइम पे मार्गी को अपनी पढ़ाई कर लेनी होती थी। बिकॉज मार्गीज मदर बिलीव एंड सेड, लिटिल गर्ल्स लर्न बेटर इफ दे लर्न एट रेगुलर आवर्स। अर्लियर ऑल्सो आई हैव सेड द मोस्ट मार्गी हेटेड वॉज द स्लॉट एरिया एंड वेन शी वेंट फॉर टूडेज सेशन मैकेनिकल टीचर वॉज फ्लैशिंग ऑन द स्क्रीन एंड सेइंग प्लीज इंसर्ट यस्टरडेज होमवर्क इन प्रॉपर स्लॉट। नाउ मार्गी इज थिंकिंग अबाउट द ओल्ड स्कूल्स दे हैड व्हेन हर ग्रैंडफादर्स ग्रैंडफादर वॉज अ लिटिल बॉय। ऑल द किड्स फ्रॉम द होल नेबरहुड केम लाफिंग एंड शाउटिंग इन द स्कूल यार्ड, सिटिंग टुगेदर इन द क्लासरूम, गोइंग होम टुगेदर एट द एंड ऑफ द डे। अब मार्गी उन पुराने स्कूल के बारे में सोच रही होती है कि कितना अच्छा होता होगा जब बहुत सारे बच्चे एक साथ आते हैं, हंसते हैं, क्लासरूम में बैठते हैं और छुट्टी होने पर अपने अपने घर जाते हैं, और जैसे कि सबको एक तरह की पढ़ाई करवाई जाती है तो वो होमवर्क सॉल्व करने में भी हेल्पफुल हो जाता है। मार्गी वॉज थिंकिंग अबाउट हाउ द किड्स मस्ट हैव लव्ड इट इन द ओल्ड डेज। शी वॉज थिंकिंग अबाउट द फन दे हैड। अब वो पछता रही है कि मैकेनिकल टीचर्स अच्छे नहीं, बट इन रियलिटी जो एक स्कूल होती है जहां पे लाइव क्लासेस पढ़ाए जाते हैं, मैन के थ्रू पढ़ाए जाते हैं, वो क्लासेस में बड़ा मजा आता है। सो स्टूडेंट्स, दैट्स व्हाई द टाइटल ऑफ द चैप्टर इज द फन दे हैड। क्या मजा उनको आता था स्कूल जाने में। एंड योर टुडेज टास्क इज फ्रॉम टेक्स्ट बुक पेज नंबर 10, please complete question answers, write in your fair notebook and keep it ready. It carries internal marks, so maintain your notebook. Thank you.